Today, I am going to make a revision of chapter The Story of Village Palanpur. Okay, so in this chapter, we have considered to describe the farming activity, how in India, in village area especially, farming activity takes place and how this activity is benefited by different things. Along with that, you know, how we try to organize or manage our production. Clear? So this is a hypothetical village named as Palanpur. This village, it has been considered as one of the developed village, and in this village maximum facilities are available. On behalf of this village, we will try to understand the such, you can say, production activity of this village. It is hypothetical village because in this village we will try to learn the farmer's main activity, means agriculture is the main activity, and some people perform manufacturing industries, for example agriculture activity. This is main activity in village Palanpur. Okay, along with this, you have got small scale work, that is, you can say dairy farming is also done in this village. Clear? And then you can say small shops, transportation, all these things are benefited to this transportation. Okay, तो ये हमारे जो है एग्रीकल्चर मेन एक्टिविटी है विलेज पालमपुर की, और उसमें डेयरी फार्मिंग, स्मॉल शॉप्स एंड ट्रांसपोर्टेशन सारे काम होते हैं. ये जो आपका विलेज पालमपुर है, राइट, दिस विलेज पालमपुर, यू कैन से इट इज वेल कनेक्टेड विद नेबरिंग विलेज जिसका नाम है एंड टाउन से रायगंज, जो कि वहाँ से 3 किलोमीटर अवे है, राइट. और इसके बाद जो है वहाँ पे एक नियरेस्ट स्मॉल टाउन है शाहपुर, इसके नियरेस्ट एक रायगंज. ये विलेज पालमपुर से 3 किलोमीटर के डिस्टेंस पे है, विलेज पालमपुर पीपीपी. ओके, 3 किलोमीटर के डिस्टेंस पे है एंड इट इज़ वेल कनेक्टेड विद पक्का रोड एंड देयर इज टाउन नोन एज शाहगंज, राइट. हियर ऑल यू नो ट्रांजैक्शन एक्टिविटीज, दैट इज एक्सचेंज ऑफ गुड्स and taking money, all these possible here in this market. Okay, and you can say this village Palanpur, it has one thing more, and that is the village has about 450 families, okay, in which 80 are upper caste. 450 families हैं and इसमें 80 क्या है अपर कास्ट, ठीक है. और बाकी जो रिमेनिंग है वो 450 में से 80 गए, 370 है, ये सब आपके मीडियम, राइट, SC ST वीकर सेक्शन, ऑल दिस पीपल्स लाई इन दिस कैटेगरी. सो दिस विलेज हैज बीन कंसीडर्ड एज यू कैन से वन ऑफ द best quality village of India, and in this system we will have various types of marketing activities that we will study here. Okay, here we can say that this village, it has electric connection. There is electric connection in this village, right, that's why irrigation facility yahan possible ho gayi hai, sinchai ki suvidha, right, इरीगेशन फैसिलिटी है, राइट. प्राइमरी स्कूल है इस विलेज में, राइट, मिडिल स्कूल है, प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स हैं, PHC, ठीक है, एंड एक डिस्पेंसरी है वहाँ पे, गवर्नमेंट की डिस्पेंसरी भी है इस विलेज में. मीन्स ओवरऑल दिस विलेज हैज़ बीन कंसीडर्ड एज वन ऑफ द बेस्ट क्वालिटी विलेज, एंड इट इज यू नो here the village and this Rayganj and Shahganj, they are well connected with Pakka Road. So this is the condition of
this village, but because of irrigation facility, primary health centers and education facility available, that's why this village can be regarded as one of the developed village. Okay, now we are coming to the organization of production. This is our next topic, which is known as organization of production. Clear? So the aim of production is to produce goods and services. हमारे प्रोडक्शन का मेन एम क्या होता है? इट्स मेन एम इज टू प्रोड्यूस गुड्स एंड सर्विसेज, राइट? हाउ डू वी प्रोड्यूस गुड्स एंड सर्विसेज? क्लियर? इट्स मेन एम ऑफ प्रोडक्शन, एम ऑफ प्रोडक्शन, राइट? गुड्स to provide goods and services, ये हमारे main है, ठीक है? तो ये जो हमारे goods and services हैं, ये हमारा इसका main farming activity में आता है. And the first requirement of this thing is land. हमारी पहली रिक्वायरमेंट क्या है गुड्स एंड प्रोड्यूसेस प्रोड्यूस करने के लिए? लैंड होना चाहिए, जमीन हो, ठीक है? अब उस जमीन पे हमारे पास क्या होना चाहिए? एक बिल्डिंग भी बनी हुई, इंफ्रास्ट्रक्चर है कि नहीं? फैक्ट्री की बिल्डिंग होनी चाहिए ऐसे, क्लियर? ये फैक्ट्री है आपकी उस लैंड पे, राइट? अब उस फैक्ट्री में काम करने के लिए हमारे पास क्या होने चाहिए? सेकेंड हमारी रिक्वायरमेंट है लेबर. प्रोडक्शन तभी होगा जब हमारे पास लेबर भी होंगे, ठीक है? लेबर कैसे होने चाहिए? स्किल्ड लेबर, ठीक? ऐसे लेबर नहीं जो आलसी होते हैं, काम नहीं करना चाहते, ठीक? तीसरी चीज जो है हमारे पास क्या होनी चाहिए? फिजिकल कैपिटल, राइट? सेकंड रिक्वायरमेंट इज लेबर एंड थर्ड रिक्वायरमेंट इज फिजिकल कैपिटल. क्लियर? दैट इज फिजिकल कैपिटल. So we can say that in economic activities we must have land, labor and physical capital. अब ये जो हमारा physical capital है, ये three parts में divide है. एक तो है fixed capital, ठीक? Fixed capital में क्या क्या आता है? आपका land, ठीक? फिर आपके पास जो है machineries, जितनी मशीनें होती हैं, ठीक है? एंड मेनी अदर थिंग्स. बिल्डिंग होनी चाहिए आपके पास, बिल्डिंग इज ऑल्सो फिक्स्ड कैपिटल, राइट? बिल्डिंग होनी चाहिए, फैक्ट्री की बिल्डिंग होनी चाहिए, आपकी फिक्स्ड कैपिटल में आती है. सो वी कैन से दैट हमारी ये रिक्वायरमेंट क्या होने चाहिए, और इसके साथ टूल्स हमारे पास होने चाहिए, औजार भी होना चाहिए, टूल्स ऑल्सो रिक्वायर्ड, क्लियर? तो ये सारी चीजें हमारे फिक्स्ड कैपिटल में आती हैं. And second physical capital is, that is working capital. Working capital, right? हमारे ये जो working capital है, working capital में हमारे पास raw material होना चाहिए. अगर raw material नहीं है तो हम कैसे production करेंगे, है कि नहीं? अगर कोई sugar factory है तो उसके लिए raw material क्या होना चाहिए? Sugar, okay? Sorry, not sugar, sugar cane. गन्ना होना चाहिए, तब आपका शुगर बनेगा. इसके अलावा और भी बहुत सारे हमारे इंडस्ट्रीज है जिसमें हमारे एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स आर यूज्ड एज रॉ मटेरियल एंड अदर थिंग्स आर यूज्ड फॉर यू नो डिफरेंट एक्टिविटीज. सो रॉ मटेरियल इज यू नो वर्किंग कैपिटल. और थोड़ा सा हमारे पास मनी इन हैंड होना चाहिए, मनी इन हैंड, हाथ में कुछ पैसा होना चाहिए. नहीं तो इमीडिएट खर्चे जो हैं, जैसे मान लीजिए कोई लेबर हमारा है, उसको इमीडिएटली 50 रुपए की ज़रूरत पड़ गई, या किसी को चोट लग गई उसको तुरंत डॉक्टर के पास भेज करके इलाज कराना है, फिर मशीन अचानक बिगड़ गई मिस्त्री बुला के बनवाना है, तो उस समय आपके पास कैश इन हैंड होना चाहिए कि तत्काल पेमेंट करें और काम आपका प्रॉपरली होता रहे. इन दिस मैनर वी कैन से दैट वर्किंग कैपिटल, इन वर्किंग कैपिटल रॉ मटेरियल एंड मनी इन हैंड, ये होना बहुत जरूरी है. और इसके साथ साथ जो है हमारे पास नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट यू हैव ह्यूमन कैपिटल, ह्यूमन
कैपिटल, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टर्म, ये भी एक पूंजी है. मीन्स ह्यूमन कैपिटल मीन्स मैनेजर, मैनेजर उस कंपनी का, ठीक है, फोरमैन है ना, फिर टेक्नीशियन, ठीक, स्किल्ड लेबर, क्लियर. और कोई, और जो है हमारे एक्सपर्ट्स, कुछ एक्सपर्ट्स होते हैं जो हमें ये बताते हैं कि हमारा काम कैसे जल्दी हो सकता है. तो ये हमारा आता है ह्यूमन कैपिटल में. तो एक अच्छा मैनेजर कब आएगा, जब हमें आप लोगों में से कोई बहुत अच्छा पढ़ाई लिखाई करके आगे बढ़ेगा, राइट, एंड फ्रॉम हियर हाउ ही इज स्किल्ड ऑल्सो, ढीला ढाला नहीं होना चाहिए, फटाफट काम करने वाला होना चाहिए. इसके अलावा जो है उसके अंदर खूब नॉलेज होना चाहिए देश दुनिया के बारे में, कैसे कस्टमर को डील करना है, कैसे प्रोडक्शन टाइमली करना है, आपके पास ढेर सारे ऑर्डर्स हैं उसको कैसे अचीव करना है, क्योंकि हमारे जितने भी और लेबर्स होते हैं उनके पास बहुत सारे एक्सक्यूजेज होते हैं, कैसे उस एक्सक्यूज को डील करना है उनके एक्सक्यूजेज को. तो ऑल दीज कम्स इन ह्यूमन कैपिटल. मीन्स ह्यूमन कैपिटल इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. मीन्स हम लोग, अगर हम लोग स्किल्ड हैं, हम लोग क्वालिफाइड हैं, ठीक है, और हम लोग हेल्दी हैं, तो डेफिनेटली वी कैन बिकम अ गुड ह्यूमन रिसोर्स. क्लियर. सेकेंड, फोरमैन हो गया, टेक्निकल हो गया, ये सब स्किल्ड लोगों की ज़रूरत होती है. ये भी एक इम्पॉर्टेंट थिंग है. अगर फैक्ट्री में कोई, ये सारे हमारे जो वर्कर्स हैं, अगर ये सारे वर्कर्स, ऑल दीज वर्कर्स आर लेस एजुकेटेड, ठीक है, दे आर नॉट स्किल्ड, देन प्रोडक्शन विल डिले, प्रोडक्शन में डिले हो जाएगा, और जो है हमारा टाइमली जो भी डिमांड हमें ऑर्डर्स मिल रहे हैं वो बंद हो जाएंगे, फिर लोग दूसरी कंपनी से ऑर्डर लेने जाएंगे, कोई एक ही थोड़ी है पूरी दुनिया में. तो स्किल्ड लेबर अगर होगा तो उस कंपनी का प्रोडक्शन बढ़ेगा और उसके साथ साथ मार्केटिंग विल ऑल्सो इंक्रीज. क्लियर. सो वी कैन से दैट ह्यूमन कैपिटल इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू नो प्रोडक्शन. क्लियर. सो इन दिस वे वी कैन से that factors of production, ठीक है, if anybody asks factors of production, तो what will you say? Factors of production are land, labor, physical capital and human capital. Human capital. ये चार हमारे क्या है, दे आर फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, दे अफेक्ट आवर प्रोडक्शन, एंड इन दिस मैनर आवर प्रोडक्शन इज टोटली यू कैन से यू नो अफेक्टेड, एंड वी कैन राइज और वी कैन फॉल. इफ वी डू नॉट फॉलो दिस वन वी विल फॉल. इफ वी हैव गुड क्वालिटी लैंड, गुड क्वालिटी लेबर, फिजिकल कैपिटल एंड गुड क्वालिटी ह्यूमन कैपिटल, देन वी विल राइज अप इन आवर बिजनेस. क्लियर. So now we are coming towards, you know, village Palampur, farming in Palampur. ठीक है, यहाँ village Palampur में कैसे farming होती है, right? तो हमारे village Palampur में जो है farming का काम जो है 75% it takes place. Clear? But before 1960 there has been no expansion in land area. Here land is fixed in village Palampur. Clear? So in village Palampur land is fixed, right? Here land is fixed. Land is fixed. How land is fixed? Because no lands has been expanded because of population growth. They are balanced, and you know here due to fixed land, what will happen? They have to, you know, grow their crops, right, in a fixed area. Before 1960 lands were expanding, but after 1960 government of India started Chakbandi program, clear, in which lands were fixed for people in every villages. Clear. So in this manner we can say when land is fixed then what will happen, cultivation means, and in that village there are some waste land also. Here some waste land also there. Clear?
In this way, there is limited amount of land. How land is measured? Suppose this is a piece of land. Clear? So what is the measurement in India? In India, land is measured in hectare. Right? In India, land is measured in hectare. Clear? This is the unit of measurement of land. ठीक है? And in rural area, we term we use bigha, this word. Right? Biswa. ये भी आपके जो है local names हैं अलग अलग area में. Clear? So in this way, various types of things are there, you know, needed here. So here land is fixed. Then what will happen? Question comes, is there a way one can grow more from the same land? क्या ऐसा कोई तरीका है जिससे फिक्स लैंड से ही हम ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो कर सकें? राइट, दिस इज अ मेजर क्वेश्चन. डेफिनेटली इट इज़ पॉसिबल. जैसे विलेज पालमपुर है, क्लियर, यहाँ पे जो है हमारे समर सीजन में क्या होता है, व्हीट, हमारा जो है व्हीट हार्वेस्टिंग होती है. व्हीट इज हार्वेस्टेड. ठीक है, तो व्हीट को काट लिया जाता है गर्मी के सीजन में. उसके बाद हमारे पास आता है रेनी सीजन, और इस समय ये खरीफ क्रॉप जो है आपका चलता है. राइट, जिसमें व्हीट, फिर जो है क्या कहते हैं, और बहुत सारे ऐसे क्रॉप्स हैं जो यूज होते हैं. फिर रेनी सीजन में हम लोग क्या बोते हैं, रेनी सीजन में जवार, बाजरा, ठीक है, एटसेट्रा. उसके बाद एक आता है हम अक्टूबर टू दिसंबर, पालमपुर में लोग क्या बैठाते हैं, पोटैटो, आलू बैठाते हैं. ठीक है, इन दिस वे एंड इन विंटर सीजन, इन विंटर व्हाट हैपेंस, इन विंटर सीजन रबी क्रॉप्स आर देयर, रबी क्रॉप्स आर ग्रोन. तो इस तरीके से विलेज पालमपुर में वाई, हाउ कुड वी यू नो परफॉर्म दीज ऑल थ्री एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज, इट इज बिकॉज ऑफ इरिगेशन फैसिलिटी अवेलेबल. वहाँ पर इरिगेशन फैसिलिटी है. इरिगेशन फैसिलिटी मतलब सिंचाई के साधन है. क्लियर, इरिगेशन फैसिलिटी इज अवेलेबल इन विलेज पालमपुर. देयर इज इलेक्ट्रिफिकेशन. राइट, हर जगह बिजली है, और उसकी वजह से जो है हर घर में बिजली है, जिसकी वजह से सबके पास पंपिंग सेट है, और स्पेशली जो 80% रिच पीपल थे वो सारे के सारे क्या है, उनके सबके पास परमानेंट अपना प्राइवेट पंपिंग सेट है, और बाकी गवर्नमेंट की तरफ से वहाँ पे इनको अंडर सब्सिडी मिला हुआ है बोरिंग करके. राइट, तो इन दिस वे इरीगेशन फैसिलिटी इज अवेलेबल, दैट्स वाई विलेज पालमपुर, राइट, दे कैन ग्रो more and more crops in kharif, in October to December, then in rabi. This is jad, this is called jad season, jad, you can say. Here things are grown. Clear? So we can say that village Palampur is well developed village and it has full capacity to grow crops here. Right? So we can say that these are the condition when land is fixed. तब विलेज पालमपुर में इज देयर एनी वे टू मोर फ्रॉम टू गेट मोर फ्रॉम सेम लैंड. तो वी हैव गॉट, वी कैन ग्रो मल्टीपल क्रॉपिंग सिस्टम, दिस इज ऑल्सो नोन एज मल्टीपल क्रॉपिंग. राइट, यानी हम पूरे एक ईयर में कई तरह के क्रॉप ग्रो कर लेते हैं, दैट्स वाई इट इज नोन एज मल्टीपल क्रॉपिंग. क्लियर, सो वी कैन से in village, you know good quality transformation facilities are available. So if we consider their production, then we have got various types of data, and we will try to know that people of village Palampur, they are using modern farming method. Theek hai, modern farming method. Question comes, what are modern farming method? Right?
Modern farming method is that in which tools are used of advanced quality, right? Muscle power is not used. Human muscle power is rejected here. Here we use tractor, ठीक है? Cultivator, harvester, leveler, right? Even, you know, to sow seed, we have got seed drill. So various types of, you know, tools are available for the modern farming activities. One thing more, in modern farming activities, we have got one more thing. What is that? That is, in modern farming, right? In modern farming, we use, you know, machine. ठीक है, मशीन मतलब जैसे ट्रैक्टर, रोटावेटर, रोटावेटर एटसेट्रा, क्लियर, हार्वेस्टर है ना, सीड ड्रिल, दे आर इक्विपमेंट्स फॉर कल्टीवेटिंग द फील्ड, फॉर प्लॉइंग द फील्ड, फॉर मेकिंग द फील्ड. ऑल दीज आइटम्स आर यूज्ड यूजिंग मॉडर्न टेक्नोलॉजी. Clear? Along with this, we have got one more thing. That is, we have got HYV seed. Right? In modern farming method, we use high yielding variety of seed. Right? Along with this, farmers use insecticides, pesticides, weedicides, right, and many other things. That is, you can say fertilizer also used. Fertilizer use karte hain iske alawa. Clear? फर्टिलाइजर में मैन्योर उतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होता है, इसलिए लोग अब यूरिया, डीएपी, यूरिया यूज़ करते हैं, राइट? डीएपी, एनपीके, ये सब हमारे स्पेशल टाइप्स ऑफ, यू नो, फर्टिलाइजर्स. दिस फर्टिलाइजर्स आर यूज्ड इन मॉडर्न फार्मिंग ऑफ विलेज पालमपुर. क्लियर? सो वी कैन से दैट नाउ, अर्लियर बिफोर 1960, in 1 hectare piece of land in 1900, before 1960, right, from 1 hectare piece of land there were only 10 quintal wheat grown, right? You know, 1 hectare is 10,000 square meter. This is piece of land, 10,000 square meter, that is equal to 1 hectare. तो इसमें 10 क्विंटल मान लो wheat होता था, but after 1960 and onward, from same 1 hectare, peoples are growing 18 क्विंटल wheat उसी 1 hectare से. तो what happened? There is a jump in production. ठीक है, यहाँ प्रोडक्शन हमारा बढ़ा. क्यों बढ़ा? बिकॉज ऑफ मॉडर्न फार्मिंग मेथड. क्लियर? हमने पहले से ट्रेडिशनल मेथड यूज करते थे, एनिमल मसल, ह्यूमन मसल का यूज करके टाइम टेकिंग वर्क हो जाता था. अलोंग विद दैट, वी हैड नो कैश इन हैंड एंड आवर, यू नो, ऑल दीज इक्विपमेंट्स वर नॉट देयर. मीन्स इफ रेन फेल, रेन कुड नॉट, यू नो, कम इन टाइम, देन देयर क्रॉप्स हैड कोलैप्स्ड. ठीक है, दैट्स वाई देयर वॉज वेरी फ्यू प्रोडक्शन, लेस प्रोडक्शन. बट हियर आफ्टर यूजिंग मॉडर्न फार्मिंग मेथड, यू हैव इंक्रीज्ड 8 क्विंटल फूड ग्रेन. यानी कि एक ही पीस ऑफ लैंड से मॉडर्न फार्मिंग मेथड यूज करते हुए मॉडर्न मशीन्स, एच वाई वी सीड्स और इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड, वीडिसाइड, फर्टिलाइजर्स और इस तरीके से इन सारी चीज़ों के साथ प्रॉपर इरीगेशन, ठीक है, इरीगेशन फैसिलिटीज और इरीगेशन करके हम जो है एक अच्छा प्रोडक्शन मॉडर्न फार्मिंग से हमें मिल जाता है. सो इन दिस वे वी कैन से दैट मॉडर्न फार्मिंग मेथड हैज़ बिकम मोर फ्रूटफुल.
clear from here. So we can say that modern farming methods, HYB seeds, chemical fertilizers, they are very useful. And in Punjab and Haryana, green revolution took place, right? In Punjab and Haryana, there was huge production of food grains, okay? Punjab and Haryana in India, there was green revolution took place, right? So green revolution, you know well, very well, sudden increase in the production of food grains, right? By using modern farming method is known as green revolution. There is sudden increase, ek increase ho gaya production ka. और वो एकाएक किसकी वजह से हुआ? वी आर यूजिंग मॉडर्न यू नो इक्विपमेंट्स, वी आर यूजिंग वेरियस टाइप्स ऑफ इंसेक्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स, वीडिसाइड्स एंड सो मेनी थिंग्स. वी आर ट्रीटिंग आवर यू नो सॉइल, वी आर स्टडिंग इट्स पीएच स्केल एंड वी आर मेकिंग यू नो एडिंग सम केमिकल्स सो दैट इट्स पीएच इज बैलेंस्ड. And along with this, in green, you know, you have got so many things, that is wheat production increased because of favorable modern farming method used. ये लोग water sprinkler use करते हैं. हम लोग बारिश की जो बारिश होती है, that facility can be available using sprinkler. Clear? और इसके साथ साथ यहाँ पे जो है सारे modern equipments are used. That's why Punjab and Haryana suffered green revolution very early. And after seeing all these two states, other states, they also used modern farming method, and India became self-sufficient in food grain. Clear? So this self-sufficiency is very useful to us. And along with this, we can say that during, you know, this production took place and green revolution equally divided here. Clear? Now question comes, will land sustain? क्या हमारा land बचा रहेगा? Because we are watching many chemical, you know, use chemical fertilizers and so many things, due to which fertility of soil is degrading day by day because of adding insecticide, weedicides, pesticides and various other chemical fertilizers. They are making our field, you know, not sustainable. What is sustainability? Sustainability means using of resources in such a way such that it should be left for our coming generation. Means our coming generation should not suffer from less fertility of soil. तो हमारा लैंड सस्टेन होना चाहिए, इसलिए हमें बहुत ज़्यादा भी केमिकल्स नहीं डालने हैं. क्लियर? ताकि हमारी आने वाली जनरेशन जो है दे यू नो गेट यूजिंग, राइट? और हमारा जो लैंड है फर्टाइल बना रहे. सो ऑल दीज थिंग्स आर अ मेजर क्वेश्चन फॉर यू नो प्रोडक्शन. क्लियर? सो वी कैन से दैट वेरियस टाइप्स ऑफ यू नो वी आर यूजिंग many types of things. Clear? So in this one we can say we are using pumping set. ठीक है? Pumping set में जो है, suppose this is earth, here is your pumping set, right? This is your pumping set and you have boring board. तो इसका जो हमारा water level जब तक यहाँ तक था, ठीक है, तब तक तो ये इस पंपिंग सेट से हम वाटर ले रहे थे. बट स्लोली एंड स्लोली दिस वाटर लेवल डिक्रीजेस. अब मान लो वाटर लेवल यहाँ हो गया, आपकी बोरिंग यहीं तक है, तब पानी कहाँ से उठाएगा? नहीं उठाएगा. यानी कि ज़्यादा पंपिंग सेट भी यूज़ करने से क्या है, हमारा वाटर लेवल भी कम हो जा रहा है. यानी कि रेनफॉल हमारा अच्छा होना चाहिए ताकि हमारा वाटर लेवल बना रहे, राइट? और ये वाटर हमारा परकोलेट होना चाहिए, लेकिन अब वही वाटर जो है क्या कहते हैं, बह जाता है, राइट? रिवर्स वगैरह में. तो ये सारी चीज़ें जो है हमें इस तरह से जुडिशली वी शुड यूज़ आवर यू नो केमिकल्स, वीडिसाइड्स, केमिकल फर्टिलाइजर्स सो दैट लैंड सस्टेन,
लैंड हमारा उसी तरह फर्टिलिटी के साथ आने वाली जनरेशन के लिए बचा रहे, वाटर टेबल हमारा मेंटेन रहे, राइट? एंड देन दिस यू नो यू कैन से दिस फैसिलिटी इज पॉसिबल, क्लियर? सो वी कैन से दैट यू नो हाउ इज द लैंड डिस्ट्रीब्यूटेड बिटवीन फार्मर्स ऑफ विलेज पालमपुर, राइट? तो आपने पढ़ा था कि 450 फैमिलीज दे आर इन विलेज पालमपुर, ओके? देयर वर 450 फैमिलीज इन विलेज पालमपुर, राइट? हाउ लैंड वॉज डिस्ट्रीब्यूटेड, इन विलेज पालमपुर, दिस इज अ क्वेश्चन. सो यू कैन से दैट इन विलेज पालमपुर देयर आर 450 विलेजेस एंड 150 फैमिलीज. 450 फैमिलीज आर टोटल एंड 1/3 ऑफ दोज आर दलित्स. मीन्स 150 टोटल 450 फैमिलीज हैं, राइट? और इसी का 1/3 ऑफ 450 ये कितना हुआ, 3150 फैमिलीज दे आर दलित्स, ठीक है? दे आर दलित्स, 150 फैमिलीज दे आर दलित्स, राइट? एंड रिमेनिंग फैमिलीज हु ओन लैंड आर 240. फिर जो हमारे 200 फैमिलीज हैं दे हैव स्मॉल पीस ऑफ लैंड, पीस ऑफ लैंड. And these 150 families, they are landless. Okay? ये families हमारे landless हैं. तो इस तरीके से हम देख सकते हैं कि there is irregular distribution. Irregular distribution of land. In Palampur. Right? यहाँ किसी के पास ज़्यादा लैंड है, किसी के पास बहुत ही कम लैंड है. सो वी कैन से दैट हियर मेनी पीपल इन 1960 गोविंद वाज अ फार्मर विथ 2.25 हेक्टेयर लार्जली अनइरिगेटेड लैंड. तो उसके तीन बेटे थे, तो हमारी ये लैंड कैसे छोटे होते गए, राइट? मींस जैसे किसी फैमिली के पास मान लेते हैं 20 हेक्टेयर, मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए पीस ऑफ लैंड है. पता लगा जो गोविंद था उसके तीन बच्चे हुए, 1, 2, 3. अब ये तीनों बच्चों में बट जाएगा ये लैंड, ठीक है? तो इस तरीके से पॉपुलेशन ग्रोथ हैज़ आल्सो कॉज्ड दिस कंडीशन ऑफ लैंड डिस्ट्रीब्यूशन इन विलेज पालमपुर. नॉट ओनली इन विलेज पालमपुर, इट इज पॉसिबल ऑल ओवर इंडिया, क्लियर? सो वी कैन से दैट इन दिस विलेज पालमपुर there are 60 families of medium and large farmers who cultivate more than 2 hectares land, right? And these small farmers such as you can say dalits, what we are talking about, they were landless. Lekin jo 240 families small hain wo animal muscles use karti hain, animal power use karti hain, and in this way there is less production, ठीक है? ये केवल खाने भर का ही ग्रो कर पाते हैं, इनको तो काम करना पड़ता है किसी के लैंड पे, है ना? और जो रिच फैमिली में, रिच जो है क्या कहते हैं पीस ऑफ लैंड जिनके पास है, रिच लोगों के पास 80 फैमिलीज, तो वो क्या है, दे आर प्रॉस्परस, ओके? सो इन दिस वे टुडे वी हैव डिस्कस्ड हाउ मेनी टॉपिक्स, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ प्रोडक्शन, farming, you know, farming in Palampur village, and there is there any way to green, you know, grow more from same land, kharif and you can say rabi crops.